व्हाट्स अप गाइस, दिस इज़ रिंकू राना। आज हम लगाएंगे बैक का कंप्लीट वर्कआउट। इसमें हमारी पहली एक्सरसाइज है हैमर रो। इसके हमने 5 सेट लगाने हैं। हैवी ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, इजी लगाना है और सही तरीके से लगाना है। दूसरी लगाएंगे हम केबल रो। इसके भी 5 सेट लगाने हैं। ज़्यादा वेट नहीं लगाना है, बहुत ही इजी वे में लगाना है और कंप्लीट और सही तरीके से। और हमारी तीसरी एक्सरसाइज है वाइड ग्रिप लैट पुलडाउन। इसके भी हमने 5 सेट लगाना है। अब धीरे धीरे हल्के से शुरू कर सकते हैं ये अपनी कंप्लीट वर्कआउट बैक। Coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, whip,